नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ऑटोमोटिव सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज का जो मेरे पास गाड़ी है ड्राइवर, इसका जो कंसर्न है लेफ्ट टायर टर्न करते समय स्टीयरिंग में कट नॉइज आता है। तो आपको मैं पहले प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके आपको आवाज़ दिखा देता हूँ और इसका क्या सोल्यूशन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पहले आवाज़ देख लो आप देख सकते हो, जैसे मैं टर्न कर रहा हूँ कट का एक साउंड आ रहा है। तो इसका सॉल्यूशन है, आपको जो स्टीयरिंग का ऑयल जॉइंट है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कॉलम के जो ये नट है, ये वाले नट इनको टाइट करना है। एक ऊपर भी नट है, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे एक टाइट है नट है, उसको भी टाइट करना है। और दोनों ही पत्ती के नट टाइट करने हैं। इनको टाइट करने के बाद में देखते हैं क्या कंडीशन है। तो कई बार इनसे आवाज़ चले जाती है, अगर फिर भी नहीं जाए तो ये आपको कंप्लीट शाफ्ट चेंज करना पड़ेगा। तो मैं एक बार इनको नटों को टाइट करता हूँ। तो कंप्लीट फिक्स कर दिया है मैंने चारों तरफ से। तो अब चेक करते हैं। आप देख सकते हो इस समय बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है।